মৈতেই অ্যালায়েন্স সোসাইটি ফর মৈতেই চেম্বার অফ কমার্সের যৌথৌতুকে মণিপুরে চলা হিংসার ঘটনায় বিভিন্ন স্থানের পাশাপাশি শিলচরেও প্রতিবাদী কর্মসূচি পালন করা হলো শিলচরে ক্ষুদিরাম মূর্তির পাদদেশে প্রতিবাদী এই কর্মসূচি পালন করা হয় প্লেকার্ড হাতে নিয়ে মণিপুরের হিংসার ঘটনা তীব্র প্রতিবাদ জানান এ নিয়ে বক্তব্য রাখতে গিয়ে আন্দোলনকারীরা জানান প্রতিবাদে এই কর্মসূচি দেশের বিভিন্ন স্থানের পাশাপাশি বিদেশেও থাকা মৈতেই মণিপুরী মানুষেরা নিজ নিজ স্থানে পালন করছেন মণিপুরের ঘটনায় একতরফাভাবে মণিপুরী মানুষদের দোষারোপ করা মেনে নিতে পারছেন না তারা আন্দোলনকারীরা জানান মণিপুরের ঘটনায় দায়ী সেখানের অবৈধ অনুপ্রবেশকারী কেন্দ্র সরকার যাতে হিংসা পুরোপুরি থামিয়ে শান্তি ফিরিয়ে আনে এই দাবি জানান তারা রিপোর্ট ডেইলি গ্লোবাল प्रोटेस्ट सेवेंटीन दिसंबर 2023 हम लोग का मेटे एलायंस जो ग्लोबल एक ऑर्गेनाइजेशन है जो ऑल ओवर वर्ल्ड में मैक्सिमम जहाँ पर मेटे ऑर्गेनाइजेशन है सब मिलके एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया है उसका नाम है मेटे एलायंस एंड दिल्ली मेटे कोऑर्डिनेटिंग कमिटी डीएमसीसी और हम लोग का सोसाइटी फॉर मेटे चैम्बर ऑफ कॉमर्स असम सब मिल ऑल ओवर वर्ल्ड में मणिपुर में जो वायलेंस हुआ है उसके वजह से पीसफुल को एग्जिस्टेंस करने के लिए जंतर मंतर दिल्ली चंडीगढ़ सुखनू कक्षिंग मोरंग बिष्णुपुर कछार चेन्नई मुंबई पुणे इटली यूके नॉर्वे ऑस्ट्रेलिया सम एशिया पैसिफिक कंट्रीज स्वीडन जापान ताइवान साउथ कोरिया मिडिल ईस्ट थाईलैंड यूएसए कनाडा मेक्सिको घना एंड अफ्रीका ये सब में एक ही दिन में हम लोग सेवेंटीन दिसंबर मीन्स आज संडे में हम लोग ने ग्लोबल सिटिंग प्रोटेस्ट के लिए हम लोग आयोजन किया है ताकि मणिपुर में जो वायलेंस है तीन तारीख तीन मई 2023 से जो वायलेंस हुआ है वो जल्द से जल्द बंद करें और जो मिट्टी को विलन बनाने का जो कोशिश कर रहा है इसको जल्द से जल्द बंद करने के लिए हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट एज वेल एज हम लोग का जो स्टेट गवर्नमेंट मणिपुर है उसको हम लोग जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं उसके वजह से हम लो लोग ग्लोबल सिट इन प्रोटेस्ट कर रहे हैं अच्छा ताल्लुक है क्योंकि म्यांमार बर्मा जो है वो टोटली चीन स्टेट टिडीम कुकी वो लोग एक आ, रेस है वो रेस क्या होता है कि हम लोग का मणिपुर का जो बॉर्डर है इंटरनेशनल बॉर्डर मणिपुर एक स्टेट है इंडिया का भी बॉर्डर विथ म्यांमार वर्मा है तो क्या होता है उन लोग का एक चीन स्टेट बोल के एक है फिर जो है फिर वोसाफ़ वन मुल का एक रेस है तो उस रेस की वजह से क्या होता है कि हम लोग का इंडिया और मणिपुर के बीच में जो इंटरनेशनल बॉर्डर है वो फेंसिंग नहीं हुआ है तो क्या होता है कि ज़्यादातर जंगल है तो हर आदमी इजीली घुस सकता है और इलीगल इमिग्रेंट ज़्यादा हो गया है चीफ मिनिस्टर मणिपुर ने भी बोला है कि बहुत सारा इलीगल विलेजेस आ गया है तो उसकी वजह से और पॉपुलेशन होने के वजह से फिर नार्को टेरिज़म के वजह से ये सब बहुत सारा एक जोग्राफिकल बहुत प्रॉब्लम हुआ है उस वजह से हम लोग का मणिपुर में जो मिट्टी से जो प्लेन एरिया में जो रहता है जो हिल एरिया जो पहले से ही चौड़चांद महाराष्ट्र के समय से और आदि ज़माने से जो मणिपुर एक स्टेट है बोल के जो है वो अभी टुकड़ा टुकड़ा करने का कोशिश कर रहा है बंदुगौन अपना जानन गतो तीन मई तक हमारे पास राज्य मणिपुर मणिपुर हिंसा आगुन जलते थे কুকি জনগোষ্ঠীর সঙ্গে মেমানের সংযোগ থাকার কথা বারবার প্রকাশ্য আছে ফলে শান্তি বিঘ্ন হচ্ছে এই অবস্থায় মণিপুরে শান্তি ফেরাতে করা পদক্ষেপ গ্রহণ করা হবে কেন্দ্র সরকারকে মণিপুরে এনআরসির মাধ্যমে বিদেশে কুকিদের চিহ্নিত করা উচিত এবং এসটি টিও এস টি আমরা খুব থাকার কথা এসটি আমার খুব প্রয়োজন এবং কুকিদের সঙ্গে যে সমস্ত বিচ্ছিন্নবাদী উগ্রপন্থী রয়েছে তাদের নিষিদ্ধ ঘোষণা করতে সরকারের কাছে দাবি জানাচ্ছি এবং মিতাই চেম্বার কমার্স আসাম থেকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি